मैं कर्नाटक स्टेट बेलगाम डिस्ट्रिक्ट का है। तो मैंने आर्मी में आर्मी से मैंने छुट्टी लेके अभी इधर आया ट्रीटमेंट के लिए। तो मेरा कमर का प्रॉब्लम था, तो प्रॉब्लम ट्रीटमेंट करने के लिए आया। तो 5 दिन ट्रीटमेंट किया, थोड़ा अभी ठीक है, दर्द वगैरह ये ठीक है। और पैर में, दोनों पैर में झंझनाहट आता था, तो पैर एक दोनों थोड़ा झंझनाहट कम हुआ है, अभी थोड़ा बहुत ठीक है। अच्छा, ये कितने टाइम से दिक्कत थी आपको? मेरे को 5-6 साल से दिक्कत है। 5-6 साल से दिक्कत थी, तो आपने दिखाया नहीं कहीं भी? मैंने दिखाया था, हाँ। 2 जगह MRI किया। तो दूसरी जगह MRI किया तो बोला ऑपरेशन करना है, 3 महीने की दवाई दिया, उसके बाद बोला ऑपरेशन करना पड़ेगा। तो दवाई के ऊपर ही चलाओ करके बोला। फिर मैंने यूट्यूब में वगैरह सर्च किया तो आपका ना मिला, तो उसके बाद मैं सोचा ठीक है इधर दिखाएंगे एक बार, बोल के आपके पास आया। ठीक है। हमारे पास क्या क्या दिक्कत थी आपके जब आए थे? L4 और का दिक्कत आता, L4 L5 का। तो पेन दर्द होता था कमर में, और पैर में झुंझुनाहट आता था। तो झुंझुनाहट अभी दर्द नहीं है, झुंझुनाहट भी ठीक है, झुंझुनाहट भी नहीं हो रहा है थोड़ा। अच्छा, जैसे हमने 5 दिन किया है, तो कितनी परसेंट ठीक है आपके अकॉर्डिंग? ठीक है, मेरे को 60-70% ठीक लग रहा है। 70% तक ठीक लग रहा है ठीक ना? लग रहा है। विदाउट सर्जरी। हाँ। ठीक है, बाकी ऐसे लोगों के लिए क्या मैसेज देना चाहोगे आप? ऐसे लोगों के लिए सर्जरी करने से अच्छा इधर आके दिखाने से थोड़ा अच्छा है, क्योंकि सर्जरी से बच सकता है। तो सर्जरी करने से वो सक्सेसफुल नहीं है सर्जरी। तो मेरा यही है कि थोड़ा एक बार आके दिखाने से थोड़ा अच्छा रहेगा। पैर उठा के देखो, तो तकलीफ होती है? कोई दिक्कत है? छोटा मोटा? ठीक है, दूसरा? कोई दिक्कत? थोड़ा खिंचाओ। पहले के मुताबिक तो ठीक है ना? अब आप बिल्कुल उल्टे होके लेटो। थोड़ा सा पीछे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, फिर से सांस लेंगे, छोड़ेंगे। अब आप करवट लीजिए मेरी तरफ। शरीर ढीला। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। सांस लेंगे, छोड़ेंगे। थोड़ा सा ऊपर जाइए। ನಮಸ್ಕಾರ, ನಾನು ದಿಲವರ್ ಸಾಬ್ ಮುಲ್ಲಾ ಅಂತೇಳಿ ಕರ್ನಾಟಕ ಬೆಳಗಾವಿಯಿಂದ ಬಂದಿದ್ದು. ನಾನು ಆರ್ಮಿಯಲ್ಲಿರೋದು. ನನ್ನ ನಡೆದು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇತ್ತು, L4 L5 ಇದು, ಮತ್ತು ಕಾಲಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ಬರೋ ಥರ ಇದಾಗ್ತಾಯಿತ್ತು, ಜುಂಜುನಾಟ್ ಬರೋ ಥರ. ಸೊ ಅದನ್ನು ನಾನು ಬೆಳಗಾಮಲ್ಲಿ ತೋರಿಸಿದೆ, MRI ಸ್ಕ್ಯಾನಿಂಗ್ ಮಾಡಿಸಿದೆ. ಆದರೆ ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್ ಕೊಟ್ಟರು 3 ತಿಂಗಳದು. ಮತ್ತು ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್ ಮುಗಿದ ಮತ್ತೆ ಹೋದಿಂದ ಅವಾಗ ಹೇಳಿದ್ರು ಆಪ್ರೇಷನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತೇಳಿ. ಅದಕ್ಕೆ ನಾನೇನು ಮಾಡಿದೆ, ಯೂಟ್ಯೂಬ್ಲಿ ಸರ್ಚ್ ಮಾಡಿದೆ.
ಸಾಕಿಬ್ ಅಲ್ ಹುಸೇನ್ ಅವರು ಸಿಕ್ಕಿದ್ರು. ಅವ್ರದ್ದು ಇದು ಮಾಡಿ ಇಲ್ಲಿ ಬಂದು ಅವ್ರು ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಮತ್ತು ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ಮಾಡಿದೆ. ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ 60-70% ಓಕೆ, ಪರವಾಗಿಲ್ಲ. ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಲೆಲ್ಲ ಕಡಿಮೆ ಆಗಿದೆ, ಸ್ವಲ್ಪ ನಡ ಪೇನು ಕಡಿಮೆ ಆಗಿದೆ. ಮತ್ತು ಈ ಥರ ಯಾರಿಗಾರು ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇದ್ದರೆ ನೀವು ಬಂದು ಇಲ್ಲಿ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಇವರಿಗೆ ಟ್ರೀಟ್ಮೆಂಟ್ ತೊಗೊಂಡು ನೋಡಿ, ಕಡಿಮೆ ಆದರೆ ಚಲೋ ಇರುತ್ತೆ, ಆಪರೇಷನ್ಗಿಂತ ಬೆಟರು. It's caught in the crossfire.